खांसी में प्याज और शहद खाने के फायदे। शहद और प्याज का मिश्रण एक प्रसिद्ध प्राकृतिक उपाय है। दोनों अवयवों में एक एंटीबायोटिक गुण है जो खांसी से जुड़े लक्षणों को कम करने में मदद करते हैं। इसके अलावा यह वायरस, बैक्टीरिया और अन्य सूक्ष्म जीवों से लड़ने के लिए प्रतिरक्षा प्रणाली या इम्यून सिस्टम को मजबूत करने का भी काम करता है। यह श्वसन समस्याओं के लिए एक अच्छा उपाय है। इसके लिए आप एक मीडियम प्याज लीजिए, 2 गिलास पानी, आधा नींबू और 2 चम्मच शहद को लीजिए। इसे बनाने के लिए आप 15 मिनट तक पानी को उबालें और उसमें प्याज के छिलके डालें। अच्छी तरह से गर्म हो जाने के बाद उसे 5 मिनट तक ठंडा होने दीजिए। उस पानी से प्याज को निकालने के बाद 2 चम्मच शहद और नींबू डालिए। इसे आप दिन में 2 से 3 बार पीजिए, आपको जरूर फायदा मिलेगा। शहद में गले को शांत करने और खांसी के लक्षणों को कम करने की शक्ति है। इसके अलावा इसमें एंटीऑक्सीडेंट गुण होते हैं और यह साइटोकिन्स नामक अन्य पदार्थों के उत्पादन को बढ़ाता है, जिसके कारण इसकी एंटीमाइक्रोबियल कार्रवाई होती है। प्याज दुनिया भर में बलगम निकालने के लिए एक अच्छे प्राकृतिक उपाय के रूप में जानी जाती है। इसके गुण बैक्टीरिया को समाप्त करने में मदद करते हैं और वायुमार्ग की सफाई को प्रोत्साहित करते हैं। इसमें एंटीऑक्सीडेंट के गुण हैं तथा यह विषाक्त पदार्थ को बाहर निकालने में भी मदद करता है, जो खांसी को नियंत्रित करने में मदद करता। आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक का बटन जरूर प्रेस करें। यदि आपको इस वीडियो से जुड़ा कोई प्रश्न पूछना हो तो कमेंट बॉक्स में लिखें। कृपया इस वीडियो को जरूर शेयर करें और अपने इस चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद।